Welcome to Sanjita So The Appetizer. हेलो फ्रेंड्स, आई एम संजीता। वेलकम बैक टू माय चैनल दी एपिटाइज़र। आज हम बनाने जा रहे हैं इंडियन स्टाइल में पास्ता। शाम की छोटी सी भूख के लिए ये रेसिपी बेस्ट है और आप इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। पास्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 कप पास्ता, मस्टर्ड ऑयल, ग्रीन चिली सॉस, सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, पास्ता मसाला। अगर आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो आप मैगी का मैजिक मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे फिर मैंने टोमेटो केचप, फिर वेजिस में कैप्सिकम, कैरट, टोमेटो, स्प्रिंग ऑनियन एंड ग्रीन चिली का यूज़ करूँगी। पास्ता बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक कढ़ाई में हमें 1.5 कप पानी को गर्म करना है, जिसमें कि हमें पास्ता को बॉईल करना है। तो यहाँ पे मैं 1.5 कप पानी ऐड कर ली हूँ मैं। इसके बाद अब मैं यहाँ पर सॉल्ट और मस्टर्ड ऑयल, थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल में ऐड करूँगी, जिससे कि हमारा जो पास्ता है वो हमारा एक दूसरे से चिपके नहीं। तो यहाँ पर मैं ये दोनों को ऐड कर ले रही हूँ और हमें इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है। तब उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। पानी हमारा बॉइल्ड हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर पास्ता ऐड कर रहे हैं और हमें इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है। और जब तक ये बॉइल्ड हो जाता है तब तक हम वेट करते हैं। पास्ता पूरी तरह से बॉइल्ड हो चुका है और ये साइज़ में थोड़ा सा बड़ा भी हो गया है। तो अब मैं गैस का फ्लेम को मैं बंद करती हूँ और इसे मैं छान लूँगी। इसे छानने के लिए मैंने यहाँ पर एक तरह बर्तन लिया है और उसके ऊपर ये जाली वाली जो स्ट्रेनर है ये लिया है। और अब मैं इसके लिए सारे ये जो पास्ता है इसे मैं इसमें निकाल लूँगी। और ये सारा जो पानी है ये उसमें नीचे चला जाएगा। और अब मैं ये पास्ते पे थोड़ा सा ऑयल, ज़्यादा नहीं, जस्ट ताकि ये आपस में चिपके नहीं, इसलिए मैं ऊपर से ये थोड़ा सा ऑयल देकर इसे मैं चला लूँगी। जस्ट ऐसे में चला लेना है। और अब मैं इसे साइड में रख लेती हूँ। नेक्स्ट स्टेप में अब मैं यहाँ ऑयल दूंगी और अब इसे मैं गर्म होने के लिए रख देती हूँ। ऑयल गर्म हो चुका है तो अब मैं सबसे पहले यहाँ पर मैं प्याज ऐड करूँगी और इसे मुझे थोड़ा फ्राई करना है। ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा पहले इसे फ्राई करूँगी। उसके बाद धीरे धीरे मैं सारे जो और भी मेरे जितने कैरेट्स हैं, कैप्सिकम है, इन सबको मैं धीरे धीरे ऐड करूँगी। तो सबसे पहले ये थोड़ा सा मैं प्याज को थोड़ा फ्राई कर लेती हूँ। मैंने प्याज को 30 सेकेंड्स इसे मैंने फ्राई किया है। तो अब मैं यहाँ पर कैप्सिकम ऐड कर रही हूँ और साथ में ये कैरेट्स, ये सारी चॉप्ड है, ये मैं इसे ऐड कर ले रही हूँ और इसे हमें फ्राई कर लेना है। 1 मिनट हो चुका है इसे फ्राई करते हुए कैप्सिकम और कैरेट को। तो अब मैं यहाँ पर ये ग्रीन चिली इसे मैं ऐड कर ले रही हूँ और मैं इसे अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। अब मैं यहाँ पर ये टमाटर इसे मैं ऐड कर ले रही हूँ। अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। टमाटर भी ऑलमोस्ट फ्राई हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर स्प्रिंग ऑनियन दूंगी, लेकिन यहाँ से मैं सारे नहीं दूंगी, मैं यहाँ से थोड़े से दूंगी। और यहाँ से थोड़ा मैं लास्ट में हमें गार्निशिंग के लिए यहाँ से मैं रख दूंगी। तो यहाँ में ज़्यादा नहीं चाहिए हमें गार्निशिंग के लिए, जस्ट थोड़ा सा चाहिए। तो मैंने यहाँ पे बस इतना रखा है। और अब हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। स्प्रिंग ऑनियन भी अच्छे से फ्राई हो ही चुका है ऑलमोस्ट। तो अब मैं यहाँ पर कुछ सॉल्ट वॉल्ट ये सब मैं ऐड करूँगी। तो सबसे पहले यहाँ थोड़ा मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड करें। और इसके बाद मैं यहाँ पर रेड चिली का पाउडर ये मैंने ऐड किया। और इसके बाद मैं यहाँ पर ग्रीन चिली सॉस, आप
आपको जितना तीखा पसंद है आप उस हिसाब से दीजिए। इसे थोड़ा सा चला लीजिएगा। और अब मैं यहाँ पर टोमेटो केचप ये थोड़ा सा ऐड करूँगी। यहाँ पर मैंने लगभग एक बड़ी चम्मच के हिसाब से मैंने यहाँ पे टोमेटो केचप ऐड किया है। इसे मैं थोड़ा सा चला ले रही हूँ। इसमें टोमेटो सॉस ये सब मैंने अच्छे से इसमें मिक्स हो गया है। तो अब मैं यहाँ पर लास्ट जो है ये जो पास्ता मसाला है ये मैं ऐड करूँगी। तो यहाँ से मैं जस्ट यहाँ 2 चम्मच, ये 2 छोटी चम्मच मैं यहाँ पर ऐड करूँगी। ऐसे पहले थोड़ा सा मिला लीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर इसे थोड़ा सा पानी मिलाना होगा हमें। ये मसाला है और थोड़ा सा इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ में ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसे हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। और इसमें ये जो थोड़ा सा पानी अभी है ये हमें थोड़ा ड्राई कर लेना होगा, ये क्योंकि हमारा जो पास्ता है ये ड्राई वाला रहेगा। ग्रेवी जो है वो थोड़ा सा थिक हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर पास्ता ऐड करूँगी। तो जो मैंने स्ट्रेनर में रखा था वो सारे मैं ऐड कर दे रही हूँ इसमें। और अब हम इसे अच्छे से चारों तरफ से इसे मिला लेंगे और लगभग हमें इसे 2 से 3 मिनट तक इसे हमें अच्छे से मिलाते हुए इसे हमें चलाना है, ताकि इसमें जितने भी जो भी मैंने मेरे पास्ता के जो मसाले हैं, टोमेटो केचप जो मैंने इसमें दिए है वो अच्छे से पास्ते में चारों तरफ से ये लग जाए। 3 मिनट तक मैंने इसे अच्छे से कुक किया है और हमारा पास्ता रेडी है। तो अब हम इसे स्प्रिंग ऑनियन के से गार्निशिंग करके सर्व करेंगे। पास्ता हमारा तैयार है और आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और हाँ, प्यारा सा एक कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और प्रेस द बेल आइकन ताकि आपको मेरी जो भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूँ वो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। एंड टेक केयर, बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।